हेलो दोस्तों, मैं बदलता हुआ मौसम बोल रहा हूँ। जैसे जैसे मौसम बदलता है, आपके शरीर को भी ढलने में थोड़ी तकलीफ होती है। हवा ठंडी होने लगती है और साथ ही आती है जुकाम और खांसी। मौसम का यह बदलाव आपके श्वसन तंत्र को प्रभावित कर सकता है, जिससे बेचैनी और तकलीफ होती है। सांस लेना मुश्किल हो जाता है और लगातार सर्दी खांसी की वजह से नींद खराब होती है। ऐसे समय में आप आराम और राहत की तलाश करते हैं और प्रकृति के नुस्खों की तरफ रुख करते हैं। भारत की परंपराओं में कई प्राकृतिक औषधियां छिपी हैं, जो पीढ़ी दर आपके पीढ़ी चली आ रही हैं। ये औषधियां न केवल आपके स्वास्थ्य को बेहतर बनाती हैं, बल्कि आपकी जीवन को भी समृद्ध और खुशहाल करती हैं। इन्हीं प्राकृतिक औषधियों में से एक है पान का पत्ता, जो अपने अद्भुत औषधीय गुणों के लिए जाना जाता है। पान का पत्ता सदियों से भारतीय चिकित्सा पद्धतियों में उपयोग किया जाता रहा है। अपने जीवाणुरोधी और सूजन रोधी गुणों के लिए जाना जाने वाला यह पत्ता इरिटेटेड गले और बंद नाक के लिए एक सुखदायक बाम प्रदान करता है। यह पत्ता न केवल गले की खराश को कम करता है, बल्कि आपको कई तरह के संक्रमण से भी बचाता है। इसकी वार्म प्रकृति बलगम को ढीला करने में मदद करती है, जिससे इसे बाहर निकालना आसान हो जाता है। पान के पत्ते का काढ़ा पीने से सर्दी और खांसी में राहत मिलती है। सांस की तकलीफों को दूर करने के अलावा पान का पत्ता सांसों को भी फ्रेश करता है। यह पत्ता खाने के बाद मुंह की दुर्गंध भी दूर होता है और पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है। लेकिन आज आसानी से उपलब्ध अंग्रेजी दवाइयों के कारण आप लोग प्राकृतिक औषधियों और असरदार नुस्खे को भूल चुके हो, जबकि ये सारी चीजें आज भी आसानी से मिल जाता है। चलिए आज जानते हैं एक असरदार नुस्खे को बनाने के आसान तरीका। इस असरदार नुस्खे को बनाने के लिए आपको कुछ आसानी से मिलने वाली चीजों की जरूरत होगी। चमकदार ताजे पान के पत्ते आपके इस मिश्रण का बादशाह होगा। इसमें तीखी गर्माहट वाली अदरक की भी भूमिका होगी, जो मतली से लड़ने और सूजन को कम करने की अपनी क्षमता के लिए जानी जाती है। भला जीवन का सुनहरा मसाला हल्दी, जो अपने शक्तिशाली एंटी इन्फ्लेमेटोरी और एंटीऑक्सीडेंट गुणों के लिए जाना जाता है, उसे कैसे भूल सकते हैं। हल्दी भी इसमें शामिल करेंगे। अंत में प्रकृति का अमृत शहद गले को आराम देता है और थोड़ी मिठास देता है। आज मैं आपको एक सरल और प्रभावी घरेलू औषधि बनाने की विधि बताने वाला हूं, जो आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभकारी हो सकता है। सबसे पहले पान के पत्तों को धीरे से धोकर सुखा लें। यह सुनिश्चित करें कि पत्तों पर कोई गंदगी या धूल न रह जाए। पत्तों को धोने के बाद उन्हें एक साफ कपड़े से पोंछकर सुखा लें। इसके बाद अदरक के एक छोटे से टुकड़े को कद्दूकस कर लें और उसका रस निकाल लें। अदरक का रस इस औषधि में एक महत्वपूर्ण घटक है। एक छोटे से बर्तन में अदरक का रस, एक चुटकी हल्दी पाउडर और एक कप पानी मिलाएं। हल्दी अपने एंटीसेप्टिक गुणों के लिए जानी जाती है और यह मिश्रण को और भी प्रभावी बनाती है। इस मिश्रण को धीमी आंच पर पकने दें, ताकि सारे स्वाद आपस में मिल जाएं। धीमी आंच पर पकाने से सभी तत्व अच्छी तरह से मिल जाते हैं और औषधि का प्रभाव बढ़ जाता है। जब मिश्रण थोड़ा कम हो जाए, तो इसमें पान के पत्ते डालें। पान के पत्ते इस औषधि में एक विशेष स्वाद और गुण जोड़ते हैं। उन्हें कुछ मिनट के लिए इस पानी में डूबे रहने दें, जब तक कि वे नरम न हो जाएं और अपना अर्क न छोड़ दें। पत्तों का अर्क इस औषधि को और भी प्रभावी बनाता है। आंच से उतारें और पत्तों को अलग करते हुए मिश्रण को छान लें। छानने के बाद आप देखेंगे कि मिश्रण एक सुंदर रंग और सुगंधित हो गया है। ठंडा होने पर स्वाद और सूदिंग गुणों को बढ़ाने के लिए इसमें एक छोटा चम्मच शहद मिलाएं। शहद इस औषधि को मीठा और अधिक सुखद बनाता है, साथ ही इसके स्वास्थ्य लाभ भी बढ़ाता है। अब आपकी औषधि तैयार है। इसे धीरे धीरे पिएं और इसके लाभों का आनंद लें। इस तरह बदलते मौसम में होने वाले जुकाम, खांसी और सांस लेने में तकलीफ को कहे बाय बाय उसो आंसासीस आस्टमी मेथी। अब जानना है इसकी मात्रा और कुछ सावधानियां जो बहुत ही जरूरी है कि इस घरेलू नुस्खे को सही तरीके से कैसे इस्तेमाल किया जाए और किन बातों का ध्यान रखा जाए। जुकाम, खांसी और सांस लेने में तकलीफ को कम करने के लिए इस सुखदायक मिश्रण को दिन में 1 से 2 बार गर्म गर्म पिया जा सकता है। यह नुस्खा न केवल आराम देता है, बल्कि शरीर को भी गर्म रखता है। वयस्कों के लिए 1/4 कप,
दिन में 2 से 3 बार सबसे ज्यादा राहत देता है। इसे खाने के बाद या सोने से पहले लेना अधिक फायदेमंद हो सकता है। बच्चे भी इस नुस्खे से लाभ उठा सकते हैं, लेकिन कम मात्रा में। बच्चों के लिए इसे देना आसान है और वे इसे पसंद भी करते हैं। 12 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए एक छोटा चम्मच दिन में 2 से 3 बार पर्याप्त है। यह सुनिश्चित करें कि बच्चे इसे आराम से पी सकें। हालांकि शिशुओं और छोटे बच्चों को कोई भी घरेलू नुस्खा देने से पहले पीडियाट्रिशियन से सलाह लेना बहुत जरूरी है। यह सुनिश्चित करता है कि नुस्खा उनके लिए सुरक्षित और प्रभावी है। इस तरह के घरेलू नुस्खे आपके जीवन को खुशहाल और स्वस्थ बना सकती हैं। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। इससे हमें और भी अच्छे वीडियो बनाने की प्रेरणा मिलेगी और हम आपके लिए और भी उपयोगी जानकारी ला सकेंगे। सेहतमंद रहें, खुश रहें। धन्यवाद।